अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपकी बकरी सुस्त हो रही हो, दाना कम खा रही हो, निढाल हो रही हो या एंटीबायोटिक लगने के बाद मज़ीद जो है वो कमज़ोर हो रही हो, निढाल हो रही हो, तो आज हम बात करेंगे बेलामेल इंजेक्शन के बारे में। इसको कब, किस वक्त और कितना इस्तेमाल करना है। आज की वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, बहुत ज़्यादा मालूमाती वीडियो होने वाली है। आज इसके बारे में तफसीली बात करेंगे। तो मेरे तमाम चाहने वालों को और बकरी पालन हजरात को, शौकीन हजरात को, फार्मर हजरात को, किसान हजरात को, छतों पे शौक़ करने वालों, घरों पे शौक़ करने वाले जितने भी हजरात हैं उन सबकी खिदमत में मेरा सलाम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही है तो बराए मेहरबानी लाइक कर दीजिएगा, कमेंट्स कर दें और सबसे बड़ी बात शेयर कर दें। शेयर करने से ये होता है कि दुरुस्त मालूमात लोगों तक पहुँचती है और घर बैठे उनका भी फ़ायदा हो जाता है। और सबसे बड़ी बात, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो असल में बेलामेल इंजेक्शन जो है वो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और लीवर एक्सट्रैक्ट इंजेक्शन है जो बकरियों में कमज़ोरी हो जाती है, निढालपन होता है, भूख नहीं लग रही होती है और बच्चा देने के बाद जो है वो बकरी काफ़ी कमज़ोर होती है। तो समझें एक तरह से ये एनर्जी बूस्टर होता है। तो उस दौरान जो है ये इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ज़्यादा बकरी पालन हजरात जो है इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और अक्सर आपको उनके पास जो है ये इंजेक्शन देखने को मिलेगा जो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब आप एंटीबायोटिक्स लगाते हैं तो बकरियों के रूमन माइक्रोब्स में या उसके विटामिन्स पे असर पड़ता है या उसको कभी आपको साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं एंटीबायोटिक्स के, तो उसका असर दूर करने के लिए भी जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसमें भी ये बहुत बेहतरीन जो है वो रिज़ल्ट दे रहा होता है। ये अपनी असल हालत में नहीं आती हैं, उसी तरह कमज़ोर हो रही होती हैं, सुस्त हो रही होती है, निढाल हो रही होती है, उस दौरान भी जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल कभी भी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में नहीं किया जाता। 103, 105.5 के से नीचे टेम्परेचर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है और हमेशा ये जो है वो अंडर मस्कुलर लगता है, हमेशा अंडर मस्कुलर लगता है। किसी भी दवाई के साथ जो है इसका इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करें, हमेशा ये अकेला इंजेक्शन लगता है। एक डोज़ लगाने के बाद जो है 12 से 24 घंटे के बाद आपने जो है इसकी दूसरी डोज़ अगर आपको लगे कि आपने इस्तेमाल करनी है तो होगी, वरना इसका इस्तेमाल नहीं होगा। 15 से 20 केजी में के वेट पे जो है वो 1 ml लगेगा, 30 केजी पे जो है वो 2 ml लगेगा और 40 केजी का वेट हो तो 3 ml लगेगा। आप तो इसका याद रखिएगा, हमेशा अंडर मस्कुलर लगता है, कभी किसी भी दवाई के साथ जो इसका मिक्सचर बनके नहीं लगता। अगर आपने एक जगह लगाई है तो उसकी दूसरी जगह जो है वो आपने इसको इंटर मस्कुलर लगानी है। इसका इस्तेमाल जो है वो गबन बकरियों में भी किया जा सकता है और छोटे बच्चों में भी किया जा सकता है। उसी तरह डोज़ का इस्तेमाल होगा कम, अब छोटे बच्चे तो कम बिल्कुल डोज़ का इस्तेमाल होगा। गबन बकरियों में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और याद रखिएगा रिपीट जो भी आपने डोज़ को करनी है 12 से 24 घंटे के बाद जो है वो आपने इसका इस्तेमाल करना है और इंटर मस्कुलर ही लगाना है, किसी दूसरी दवाई के साथ मिक्स करके आपने इसको नहीं लगाना। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको जो है वो पसंद आई होगी। पसंद आई